हेलो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं वेज सैंडविच, जिसमें इंग्रेडिएंट्स हम लेंगे ऑलिव ऑयल, कोई भी कुक्ड वेजिटेबल जो एक्स्ट्रा आपके पास बचा हुआ हो, ग्रीन चटनी, धनिया की, सॉल्ट, काली मिर्च और पहले से हमने काट के रखा है प्याज और टमाटर विद ग्रीन चिली। हमारी जो पहले से कुक्ड वेजिटेबल थी उसको हमने मैश कर लिया अच्छे से। मैश वेजिटेबल में अपने टमाटर, प्याज और मिर्ची डाल दी, मिक्स करते हैं उसे अच्छे से। काली मिर्च मिक्स कर दी इसमें हमने इसमें सॉल्ट ऐड कर दिया। स्लाइस पे मिक्सचर को अच्छे से फैला लिया है। अब ग्रीन चटनी लेंगे और दूसरे स्लाइस पे अच्छे से पूरा कवर करके डाल लेंगे। हमने दोनों स्लाइसेस को कवर करके अच्छे से इंग्रेडिएंट्स के साथ एक साथ करके और ग्रिलिंग मशीन के अंदर डाल देंगे। ग्रिलिंग मशीन में ब्रेड रखने के बाद थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे ताकि अच्छे से पक जाए और अबाउट 3 to 4 मिनट्स के लिए पकने देंगे। तो 3 मिनट हो चुके हैं। अब ग्रिलिंग मशीन में से सैंडविच को बाहर निकालेंगे। काफी क्रिस्पी हो गया है, इसे अच्छे से कट कर लिया। ये सैंडविच और इसको जूस के साथ सर्व कर दिया हमने। ये सुबह के ब्रेकफास्ट के लिए बहुत ही हेल्दी और कम टाइम में बनने वाली डिश है। थैंक यू। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।